बैक टू माई टू फैमिली। सो भाई आज हम अपनी मॉन्स्टर में लगाने वाले रूट सोरन और पूरी वीडियो जो भाई चैनल पे मिलेगी। बाकी चलो करते जल्दी से शुरू और तुम्हें दिखाता हूँ भाई रूट सोरन अपने कौन से वाले होने वाले हैं। तो भाई देखो अपनी मॉन्स्टर आ चुके हैं घर पर। बाकी आज मैंने इसका जो है टायर चेंज करा लिया भाई। ये क्यों कराया वो तुम्हें वीडियो में पता लग जाएगा, जाकर चेक करना। फिलहाल भाई ये अपने दोनों रूट्स भाई बड़े बड़े रूट्स है और ओरिजिनल वाले भाई ये रूट सोरन है। लगाते हैं इसका साउंड दिखाता हूँ तुम्हें कैसा है। देखो भाई और मेगा सोनिक भाई वाकई में बहुत वेट है, में बहुत ही ज़्यादा वेट हॉर्नों में। तो क्योंकि भाई अब क्यों है, क्या रीज़न है वो भाई तुम्हें सारा वीडियो में पता लगेगा, जाकर वहाँ पर देख लेना। तो फाइनली गाइस हो चुकी है अपनी बाइक में पूरी मॉडिफिकेशन, हॉर्न वगैरह भाई लग कर हो चुके हैं सेट। तो फिलहाल इसका साउंड चेक कराता हूँ आपको। तो भाई रूट्स के जो हॉर्न है ना ये लगाने भाई वैसे तो इलीगल है, लेकिन भाई हम जैसे बंदे जो लगाएंगे ना ध्यान रखना भाई थाने में भी जा सकते हो और कुछ नहीं। फिलहाल भाई